Jenny Tots, how are you all? See, here is a ma'am back with a new video. बच्चों, आज क्या पढ़े? Number या English? चलिए आज हम letter सीखते हैं. लेकिन उससे पहले मुझे बताइए, हमने previously कौन सा letter सीखा था? Yes, that was letter J. आज हम सीखेंगे letter K. And what is for K? K is for kangaroo. K is for king. K is for And let's go through some more pictures which are related to letter K. The letter K. K is for ka, ka, kangaroo, ka, ka, kangaroo, ka, ka, kangaroo. K is for ka, ka, ki, ka, ka. K is for ka, ka, kennel, ka, ka, kennel. K is for ka, ka, cattle, ka, ka, cattle, ka, ka, cattle. K is for ka, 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 K. Children, this is letter K. Now let's draw a picture related to letter K. So we will draw K for kite. हम क्या करेंगे? एक standing line करेंगे, फिर उसे बीच में से cut करते हुए एक sleeping line draw करेंगे, और फिर दूसरे color से ये जो corners है उसे join करेंगे, like this. Okay? जो standing line और sleeping line के corners है उसे हम join करेंगे, और फिर नीचे ऐसे We will make one small triangle. ये हमारा kite बन गया. और kite किससे उड़ता है? String से, yes. So we will make one string, okay? So do practice like this at your home. Children, this is your English book. Level 1, my first book of English. Children, in this book, on page number 2424, we have one letter that is capital letter K. Which letter is this? K. K is for kite, flying left and flying right. Now children, आप सबको पता है ये क्या है? This is different pictures related to letter K. Who is this person? Yes, this is king. King याने राजा, जो पूरा kingdom चलाता है. Okay, now what is this? This is kennel. Kennel माने की? Kennel याने जिसमें डॉग्स रहते हैं, डॉग्स का जो हाउस होता है उसे कैनल कहते हैं. नाउ व्हाट इज दिस? के फॉर कैंगरू. कैंगरू क्या करता है? कैंगरू अपने पाउच में अपने बेबी को सेफ रखता है. और कैंगरू हमें कहाँ देखने मिलता है? यस, इन द जंगल. नाउ व्हाट इज दिस? दिस इज की. व्हाट फॉर की? के फॉर की. की से हम क्या करते हैं? हमारे दरवाजे पर लॉक होता है उसे ओपन करते हैं. ओके, नाउ व्हाट इज दिस? दिस इज काइट. चिल्ड्रन सी, दिस इज कलरफुल काइट एंड काइट फ्लाइज इन द स्काई. आप सबको काइट फ्लाइंग करना अच्छा लगता है ना? यस. नाउ इट्स अ क्वेश्चन टाइम. वेयर डज द डॉग लिव? कैनल. देखो ये कैनल में डॉग रहते हैं ना, सो दिस इज कॉल्ड कैनल. क्वेश्चन टू, विथ व्हाट डू वी ओपन अ लॉक? हम लॉक किससे ओपन करते हैं? की से. के फॉर की. नाउ इट्स एक्सरसाइज टाइम. नाउ चिल्ड्रन, विच लेटर इज दिस? लेटर के. तो अभी हमें यहाँ क्या करना है? के रिलेटेड ड्राइंग करना है, राइट? ड्रॉ वन रिलेटेड पिक्चर फॉर के. के फॉर हम क्या बनाएंगे पता है? के फॉर हम काइट बनाएंगे. तो बच्चों देखना हम कैसे काइट बनाते हैं. सो फर्स्ट वी विल ड्रॉ वन स्टैंडिंग लाइन. Then we have to cut this standing line with the sleeping line. Okay, then we have to take different color and then we have to join all these corners. Say corner to corner.
Then again join this down corners also. Like this. अभी बच्चों पता है नीचे हम क्या करेंगे? Small triangle. Right children? अब kite हम fly करने के लिए क्या उससे किससे हम kite flying करते हैं? Yes. स्ट्रिंग से. तो यहाँ पर डिफरेंट कलर से हम ऐसे एक स्ट्रिंग बना देंगे. तो ये क्या हो गया? K for kite. Now next question. Encircle the letter K only. Children, what is this? Yes, kite. हमने अभी अभी बनाया ना kite. Yes. तो ये kite में है ना डिफरेंट डिफरेंट लेटर्स लिखे हुए हैं. तो हमें कौन से लेटर को फाइंड आउट करके सर्कल करना है? K लेटर को. Is this K लेटर? Yes. तो हमें क्या करना है? सर्कल लाइक दिस. इज दिस के लेटर? यस. तो हियर ऑल्सो वी विल डू सर्कल. दिस इज लेटर के? नो. तो यहां हमें सर्कल करना है? नहीं. इज दिस लेटर के? यस. तो यहां हम क्या करेंगे? सर्कल. इज दिस के लेटर? नो. इज दिस लेटर के? नो चिल्ड्रेन. तो चिल्ड्रेन Do practice at home with your parents. Children, it's our activity time. And what can you see? Kya dikh raha hai aap sabko? Yes, rang birangi bindiya. Kaun lagate hai ye bindi? Mamma. Aapki mummy use karti hai? Yes, they apply on their forehead. So let's do one activity by using all these colorful bindis. And you may also need some fevicol. तो बच्चों चलो शुरू करते हैं और देखते हैं कि कौन सा लेटर बनता है. हम ये बिंदीज एक के बाद एक ऐसे चिपकाते जाएंगे, कभी छोटी और कभी बड़ी. तो बच्चों ये कौन सा लेटर बन गया? स्टैंडिंग लाइन, स्लैंटिंग लाइन, स्लैंटिंग लाइन. दिस इज लेटर के. चिल्ड्रन यू ऑल्सो ट्राई दिस एक्टिविटी एंड एंजॉय. चिल्ड्रन नाउ इट्स अ सॉन्ग टाइम. लेट्स स्टार्ट. के इज फॉर कैंगरूज एंड किड्स फ्लाइंग काइट. के इज फॉर किंग विद किस एंड किटन्स दैट बाइट. चिल्ड्रन डू प्रैक्टिस ऑफ दिस सॉन्ग विद योर पेरेंट्स. Till then, bye-bye!